तो मेरा रोन निकल जाता जे कंधे क्या बता बजाते आजादी का मामला था कहा से आए लो? थे लोग आज के आ रहे हैं जब देश आजाद हुआ था तो हमने नब्बे पचानवे परसेंट कर्मी दी जा उस समय काला पानी फांसियां जेलें दू दी साहसास कराया जा रहा है कि जब अं भी जावागे कोई भी मसला कल देश के प्रधानमंत्री मंत्रियों को भाई इनकी जो तो वो बात, बढ़ नहीं पाई। बात, बात भी की पियूष गोयल जी मीटिंग से उठ के भी गए बात भी की तो हमने भी हमारा भी जो प्रयास था कि आप इतना ही मान लो पद क्योंकि सरकार की केंद्र सरकार की अपनी एक पोलिसी है तो वो नहीं बने तो कल टूट गए तो हमें बड़ा दुख लगा क्योंकि जो आज हो रहा है शब्द बॉर्डर तो हम चाहते नहीं थे कि ऐसा हो देखिए हम चाहते नहीं थे पर सबसे जो सर, मेरे को बुरा लग रहा है सबसे कोई बात नहीं संघर्ष होते हैं धरने होते हैं लोग रैली नजारे करते हैं हमने भी पूरी जिंदगी की है स्टूडेंट लीडर थे तो ऐसे चलता रहता है पर किसानों को दिल्ली जाने रोकना बहुत गलत बात है दिल्ली हमारी राजधानी है हम देश की राजधानी में जाके किसान अपनी बात रखनी चाहते सर लॉ एंड ऑर्डर जब पिछली बार किसान गए थे दिल्ली तो क्या पंजाब के किसानों ने जब रोड पे जा रहे थे और मैं मैं भी था उदो में मैं जब ये गांव वाला एक ग्रुप खनौरी पे गया था तो हम इनके साथ थे तो किसी किसान ने रस्ते में किसी भाई को किसी बहन को किसी के घर को किसी के मकान को किसी की दुकान को कोई हाथ नहीं लगाया क्योंकि किसानों का एम थोड़ा है कि हमने को गुंडागर्दी करनी हमने को ऐसा करना उनका तो जे है कि हम दिल्ली जाए अपना प्रोटेस्ट करें और हम केंद्र सरकार के आगे अपनी डिमांड रखे तो जो हरियाणा सरकार कर दिया इस वे सर कर तो वो दिल्ली केंद्र के इशारे पे कर दे केंद्र का ही इशारा है क्योंकि हरियाणा में भी बीजेपी की सरकार है ऊपर भी तो दिल्ली वाले केंद्र वाले सोच रहे हैं कि किसान मतलब जो दिल्ली ना पहुंच पाए तो सच जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है बहुत ही गलत हो रहा है मतलब अगले को अपनी अपनी राजधानी में जाके किसान जो मोदी है बीजेपी का थोड़ा प्रधानमंत्री है पूरे देश का प्रधानमंत्री है भाई लोकसभा पूरे देश की लोकसभा राष्ट्रपति पूरे देश का राष्ट्रपति है सभी लोग उधर बैठते हैं तो किधर जाएंगे हम उधर ही जाएंगे किसान उधर ही जाएंगे अपनी बात करने के लिए हम अपना धरना मजारा रैली मिलना जो भी है उधर ही होगा तो जैसे हो रहा है कल सवेर से जैसे किसानों के ऊपर हथू गैस के गोले प्लास्टिक गोलियां वगैरह चलाई जा रही है जय सर बहुत बड़ा और जैसे बॉर्डर सील किया गया सर मैं अजनाला से आता हूँ मेरी जो विधानसभा हल्का अजनाला है तो अजनाला जब जाते हो आप रावी दरिया उस, उसके आगे पास्ता ना आ जाता कंडेली तार आ जाती तो मैं जब उस एरिया में जाता हूँ ना बॉर्डर के ऊपर जहाँ पे मेरे किसान काम करते हैं तो मेरा रोन निकल जाता है जे के जे कंडे वाली देख के क्या बना हुआ है तो सर आज कंडे वाली लगा दी यार एक इधर भी कंडे वाली हो तो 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 तार होगी इधर भी कंडे वाली तार लगातार दो दिन से हो रहे हैं यार ना जे बहुत हम इसकी कंडेमिनेशन करते हैं निंदा करते हैं कि जे बहुत बड़ा केंद्र को सर खुद किसान इस देश के किसान है भाई ड्यूटी है कल हम हम पंजाब सरकार है जे मुख्यमंत्री साहब है मान साहब हम हैं तो कल इधर कोई आए तो हमारी ड्यूटी बनती है ना उनको मिलने की हमारी ड्यूटी बनती है उनके साथ मीटिंग करने की कोई मसला हल होता होता नहीं पर मिलना तो चाहिए फिर फिर क्या फिर क्या मिल लिया तो जल फिर क्या हो गया वो भी तो मान साहब ने हिम्मत करके मिलाया दो मीटिंग जो हुई वो पंजाब के मुख्यमंत्री के मतलब जो रोल निभाने के कारण हुई उन्होंने कोशिश की उनको समझाया दिल्ली वालों को भाई आके मीटिंग करो समझते कि उन्होंने सोल्यूशन नहीं किया मीटिंग कर ली अच्छी बात है मैं भी समझता हूँ कि, कि उन्होंने मीटिंग की पर ये मीटिंग का, का दौर बंद नहीं करना चाहिए जी तो क्या रहा है सर आपको लगता नहीं नहीं मुद्दा यही आ रहा है कि देखो किसानों के साथ उस टाइम थे जो प्रोमिस किया गया था वो लागू नहीं हुआ उसको लागू करना चाहिए वो बहुत गलत बात है तो ऐसी मीटिंग ठीक है जो बाकी डिमांड है उस तो आप मीटिंग कर सकते हो भाई जो उस टाइम आपने इनके साथ किया समझौता किया है तो उनको लागू करो क्यों नहीं करते जे लागू करना चाहिए और छ काम बंद करना चाहिए जे को दिल्ली जाना चाहते हैं किसान जाने देना चाहिए उनको जाके तो हाँ तो के भी हुई क्या वो, वो करना नहीं नहीं पीसफुली करना चाहते नहीं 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 प्रीप देखो जो किसान है उनके पास ट्रैक्टर ट्राली एक साधन है दिल्ली जाने के लिए हम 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 जब छोटे थे जब मजारे करते थे दिल्ली जाते हम ट्रेन पे जाते थे ट्रेन में दो दो सौ तीन तीन सौ आदमी बैठ के चले जाते थे तो अब किसानों के साथ लोग है ज्यादा लोग है उनका सामान है उन्होंने रोटी पानी का अपना सामान रखा हुआ है तो ट्राली तो क्या है ट्राली वही ट्राली है जिस जिस ट्राली पे कनक टोते है जिसपे चावल टोते हैं तो, है। तो फिर क्या है ट्राली किसान का साधन है ट्रैक्टर किसान उससे ही खेती करता है तो लेके जाना चाहते है जाने दे यार क्यों बंद करते हैं किसान को हक नहीं है दिल्ली जाके अपने प्रधानमंत्री को बोले कि भाई हमारा मसला हल करो आपको लगता नहीं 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 खराब होगी तो इसके लिए केंद्र सरकार जुम्मेदार होगी हरियाणा की सरकार तो जुम्मेदार है ही है पर केंद्र सरकार इसके लिए जिम्मेदार होगी बीजेपी जुम्मेदार होगी हम तो बड़े चढ़ के बोलते हैं कि बीजेपी पंजाब के साथ जो कर रही है ये भी उनका हिस्सा है जो किसान पंजाब के है मेन तो आज भी पंजाब का किसान ही बैठा है तो हम तो पहले बोलते हैं सीएम साहब पहले बोलते हैं मान साहब के हमारे साथ हो रहा है था, था था, था है। सब ये क्यों कह रहे, हैं। क्यों रहे जे क्यों नहीं कहते कि जब देश की आजादी का मामला था कहां से आए ऐसे लोग आज पंजाब के किसान जा रहे हैं तो जब देश आजाद हुआ था तो हमने नब्बे पचानबे परसेंट कर्णी दी यार उस समय काला पानी फांसिया जेलें वो किसी ने दी पंजाबियों ने दी पंजाबी स्ट्रगल करने में थकड़े हैं समझ देख दे पंजाब पंजाब में बहुत बहुत बड़ी लहरें उठी है सर रोक पाए मेरे मेरे को मेरा जे सवाल नहीं है के रोकते हैं कि नहीं रोकते ये मेरा सवाल नहीं है गलत है मेरा सवाल ये है कि किसान को दिल्ली में जाना दे, देना चाहिए उनको अपना उधर एक जगह अलॉट करनी चाहिए दिल्ली में रामलीला मैदान है जहाँ पे लोग जाते हैं जहाँ जंतर मंत्र है कुछ भी है उनको बोल दे भाई आप बैठ के अपना प्रोटेस्ट करो दस दिन करो पंद्रह दिन करो दिल्ली जाने से नहीं रोकना चाहिए भाई साधी राजधानी है साडी लोकसभा है साडा राष्ट्रपति भवन है डरी है और क्या है डरी हुई है इधर डरी भी है पर एंटी किसान गवर्नमेंट है किसान क्या कह रहा है हमारा कर्जा माफ कर दो कर्जा कितना किसानों का मेरा नहीं ख्याल लाख हजार करोड़ हो कुछ भी नहीं है तो कितने कितने बड़े लोगों का कर्जा माफ कर दिया इंडस्ट्री वालों का कितने इंडस्ट्री वालों को अ, अब तक मतलब मोदी सरकार ने अपने दोस्तों के कर्जे माफ कर दिए तो इनको क्यों नहीं करते यार हम लोग किसान है तो हमारा कर्जा नहीं माफ हो रहा जो अडानी अबानी उनको सब कुछ दे रहे हैं आप लोग समझने कि नहीं कर रहे बिल्कुल शांति से बात करनी चाहिए और देश के देश के प्रधानमंत्री को खुद मिलना चाहिए किसानों को देश के प्रधानमंत्री को सर खुद मिलना चाहिए देश के गृह मंत्री को खुद मिलना चाहिए और उन्होंने जब वोट वोटा लेनी थी अभी उन्होंने पिछले दिन ही मैं बोलता हूं अच्छा काम किया मतलब स्वामीनाथन जी को पात्र दिया है पर स्वामीनाथन की जो वोट है उसको भी तो लागू करे ना यार उसको ठीक है अच्छा प्रधानमंत्री तो के के को देश के होम हो मिनिस्टर को देश के एग्रीकल्चर मिनिस्टर को आप बैठ के किसानों के साथ बात करनी चाहिए किसानों के तीन मेन मुद्दे हैं स्वामीनाथ रिपोर्ट है एमएसपी है, है और कर्जा माफी का बाकी तो चलो तो छोटे जे आप बैठ के करना चाहिए

ਜਪਾਂ ਹੀ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸਲਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜੇ ਰੋੜੀ ਹੈ ਨਾ ਰੋੜ ਹਮਾਰਾ ਹੈ ਤੋ ਹਰਾਨੇ ਦੇ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਜਾਂ ਜੇ ਤਾਂ ਖੱਟਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਫੈਸਲਾ ਪਰ ਖੱਟਰ ਕੰਮ ਦੋਸ਼ੀ ਹੈ ਮੋਦੀ ਔਰ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਇਸਕੇ ਲਈ ਦੋਸ਼ੀ ਹੈ